أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Dear student, السلام عليكم میں تصور حسین آج ایک ویڈیو کے ساتھ نئی ویڈیو کے ساتھ میتھ 113 میتھ 113 جس طرح آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہے اس کے بارے میں آپ سے آج ڈسکس ہوگی اس ویڈیو میں کیونکہ ٹیکنیکل ایجوکیشن اینڈ ووکیشنل ٹریننگ اتھارٹی یعنی ٹیبٹا نے سلیبس میں کافی حد تک کمی کر دی ہے وہ سلیبس کیا کیا کم ہوا ہے وہ آج میں آپ کے ساتھ یہ بک موجود ہے بک کے اوپر ہم اس کو ہائی لائٹ کریں گے وہ والے کوسچن جو اب پیپر میں ہوں گے اور ٹیپٹا کی طرف سے پنجاب بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن کو بھی یہ ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ اس شارٹ سلیبس کو ریشنلائزڈ سلیبس کو مد نظر رکھتے ہوئے نیکسٹ جو آپ کے فائنل ایگزام ہوں گے پیپر اسی سلیبس کے مطابق سیٹ کیا جائے تو سب سے پہلے میں آپ کو اگر میتھ 113 کی بات کریں تو میتھ 113 کا جو پیپر ہے اس کا پیپر اے ہوگا اور پیپر بی ہوگا آج آپ کے ساتھ میں پیپر اے ڈسکس کروں گا جس میں چیپٹر نمبر 1 سے چیپٹر نمبر 7 تک پیپر اے کا سلیبس ہے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پیپر بی کا سلیبس بھی دکھایا جائے گا آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا اور میں کوشش کروں گا کہ کوئی آپ کے ساتھ ایسی ویڈیو بھی شیئر کروں جس میں پیئرنگ سکیم یعنی پیپر کے اندر کن کن چیپٹرز میں سے کوسچن کی مکسنگ ہوتی ہے اور کون کون سے چیپٹر کر لیں تو آپ آسانی سے پاس ہو سکتی ہیں یہ پیپر اے کی اگر بات کریں تو یہ ٹوٹل 75 مارکس کا پیپر ہوگا اور اس کے پاس مارکس جو ہیں وہ 30 ہوں گے اب اگر ہم میتھ 113 کی بات کریں تو میتھ 113 جو ہے یہ سول ڈپارٹمنٹ میں بھی پڑھایا جا رہا ہے مکینیکل کیمیکل ٹیکسٹائل ویونگ ٹیکسٹائل سپننگ ٹیکسٹائل اینڈ ڈائنگ پرنٹنگ ریک آرکیٹیکچر فاؤنڈری اینڈ پیٹرن مارکنگ میٹلرجی اینڈ ویلڈنگ آٹو موبائل اینڈ ڈیزل آٹو اینڈ فارم مشینری آٹومیشن پیٹرولیم پیٹرو کیمیکل گلاس اینڈ سرامکس ڈائی اینڈ مولڈ پرسیجن مکینیکل اینڈ انسٹرومنٹ کاسٹ میٹل اینڈ فاؤنڈری مائننگ لینڈ اینڈ مائن سروائن پی جی اے اینڈ سی ایم ٹی یہ تمام جو میں نے آپ کے سامنے نام بولے ہیں یہ تمام ڈپارٹمنٹس میں میتھ 113 کا پیپر پڑھایا جاتا ہے فرسٹ ایئر میں اب فرسٹ ایئر کے یہ چیپٹر نمبر 1 جو کوادریٹک ایکویشن ہے ہم اس سے سٹارٹ لیتے ہیں سات چیپٹر جو سلیبس کم ہوا ہے وہ میں یہاں ہائی لائٹ کرتا جاؤں گا آپ بھی بک اپنی کھول لیں اور بک کے اوپر ہائی لائٹ کرتے جائیں ایکسرسائز ہے جی پہلی 1.1 ایکسرسائز میں جو سلیبس کا اب حصہ ہوں گے وہ کوسچن نمبر اگر ہم 1 کی بات کریں تو اس کا پارٹ 1, 2, 3, 4, 5, 6 یہ والے پہلے 6 پارٹ اب کوسچن 2 کی اگر بات کریں تو اس کے بھی پہلے 6 پارٹ ہی سلیبس کا حصہ ہیں اور کوسچن 3 میں بھی سیم سچویشن ہے اور اس کے بھی پہلے 6 پارٹ سلیبس میں شامل کر دیے گئے ہیں اب یہ 3 کوسچن ہی ہیں باقی کوسچن جو ہے وہ پیپر کا پارٹ نہیں ہوں گے سلیبس
अब 1.2 एक्सरसाइज की तरफ आए जो बुक के ऊपर पेज नंबर 14 के ऊपर है। इसमें क्वेश्चन नंबर 1 ये कंप्लीट है। जब मैं कंप्लीट की बात करता हूँ कि तमाम पार्ट्स इसमें शामिल होंगे, जिस तरह इसके चार पार्ट हैं 2, 3, 4, 5। 5 का जो पार्ट है वो 5 का सिर्फ सेकंड पार्ट है, 5 कंप्लीट नहीं है, 5 का सिर्फ सेकंड पार्ट है। और जो क्वेश्चन नंबर 6 है उसका पार्ट 1 और 2 है, और क्वेश्चन 7 सिलेबस का हिस्सा नहीं है। अब अगली एक्सरसाइज की तरफ जाते हैं। अगली हमारी एक्सरसाइज है एक्सरसाइज 1.3। 1.3 में क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3 यानी इनके जो पार्ट्स भी हैं वो तमाम पार्ट्स सिलेबस का हिस्सा हैं। अब क्वेश्चन नंबर 3 की अगर बात करें तो क्वेश्चन नंबर 3 का सेकंड पार्ट जो है उसको ज़रा देखें, इसकी जो स्टेटमेंट है वो रॉन्ग है, उसको दुरुस्त फरमा लें। इफ़ द डिफरेंस ऑफ द रूट्स ऑफ 6x² माइनस 23x प्लस सी इज इक्वल टू 0 इज 5/6, फाइंड द वैल्यू ऑफ k एंड द रूट्स। अब k की वैल्यू निकालनी है, क्वेश्चन में k है नहीं। अब यहाँ पे k c की जगह पे k आएगा, क्वेश्चन को दुरुस्त कर लें। आंसर में भी इसकी ये जो ये आंसर लिखे हुए हैं यहाँ पे भी k की वैल्यू 21 आएगी, इसको आप करेक्ट कर लेंगे। अब बाकी सारी ये एक्सरसाइज स्किप है, ये देखें सिलेबस कितना शॉर्ट हुआ है। अब आ जाए जी एक्सरसाइज 1.4। 1.4 एक्सरसाइज की अगर हम बात करें तो ये पेज हमारा जो है पेज 22 किताब का जो पेज है उसके ऊपर मौजूद है, और इसके पहले चार क्वेश्चन जो हैं वो सिलेबस का हिस्सा हैं, और एक्सरसाइज के अंदर टोटल 7 क्वेश्चन हैं। अब इसमें भी जो क्वेश्चन नंबर 2 है, क्वेश्चन नंबर 2 का सेकंड पार्ट, उसका आंसर रॉन्ग है। आंसर जो दिया हुआ है 5x² माइनस 6x प्लस 8 है, यहाँ पे प्लस 6x आना है, तो ये भी आप करेक्शन कर लें। अब शॉर्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। ये शॉर्ट क्वेश्चन जो है इसमें पहले चार क्वेश्चन जो हैं ये सिलेबस का हिस्सा होंगे, और क्वेश्चन नंबर 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ये सिलेबस का हिस्सा होंगे। 15 नहीं होगा, 16, 17, 18 सिलेबस में शामिल होंगे, और इसी तरह 21, 2, 3 और जो 28 और 29 क्वेश्चन जो है ये अब सिलेबस में शामिल होंगे। अब MCQs की तरफ आएँ, यानी ऑब्जेक्टिव जो हैं, ऑब्जेक्टिव में भी कमी कर दी गई। पहला, उसके बाद 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 19 and 20 ये सिलेबस में पहला चैप्टर था। अब बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 2 सीक्वेंस एंड सीरीज की तरफ। चैप्टर नंबर 2 जो है इसकी एक्सरसाइज 2.1 के पहले 5 क्वेश्चन जो है ये सिलेबस का हिस्सा है। अब एक्सरसाइज 2.2 जो है पेज 35 पे है, उसका क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4 और क्वेश्चन 8। अब एक्सरसाइज 2.3, एक्सरसाइज 2.3 पेज 39 पे है किताब के। अब एक्सरसाइज 2.3 का क्वेश्चन नंबर 1 जो है इसका पार्ट 1 है और पार्ट 3 है, और क्वेश्चन नंबर 2 सिलेबस का हिस्सा है, 3 नहीं है, क्वेश्चन 4 है, और क्वेश्चन 5 का सेकंड पार्ट है, और इसी तरह क्वेश्चन नंबर 10 है। बाकी सारे क्वेश्चन जो है ये सिलेबस से कट कर दिए गए हैं। अब अगली एक्सरसाइज जो है वो है हमारी एक्सरसाइज 2.4, पेज नंबर है किताब का 43। इसके पहले चार क्वेश्चन जो हैं वो सिलेबस का हिस्सा होंगे। अब एक्सरसाइज 2.5 जो कि पेज 47 पे है, उसके क्वेश्चन नंबर 1, 2 और 4 बाकी सारे सिलेबस से कट कर दिए गए। अब एक्सरसाइज जो है 2.6 की तरफ बढ़ते हैं जो कि पेज 53 पे है। एक्सरसाइज 2.6 में
क्वेश्चन नंबर वन, टू और फोर। अब आगे बढ़ते हैं जी, एक्सरसाइज 2.7। एक्सरसाइज 2.7 पेज 57 पे है। इसका क्वेश्चन नंबर वन, टू, थ्री ये कंप्लीट हैं। क्वेश्चन नंबर फोर का फर्स्ट पार्ट सिलेबस का हिस्सा होगा, बाकी क्वेश्चन जो हैं वो स्किप कर दिए गए हैं। अब शॉर्ट क्वेश्चन जो हैं उनकी तरफ हम बढ़ते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन नंबर फाइव, सिक्स, सेवन, एट, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, देन नाइनटीन एंड ट्वेंटी, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फोर एंड 25। दीज आर द क्वेश्चन इंक्लूडेड इन सिलेबस। ये क्वेश्चन जो है ये सिलेबस का हिस्सा होंगे। अब शॉर्ट ऑब्जेक्टिव की तरफ आते हैं। इसमें वन, टू, थ्री, फाइव, सिक्स, टेन, थर्टीन, फिफ्टीन, नाइनटीन एंड ट्वेंटी। इस तरह हमारा ये चैप्टर नंबर दो भी अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हुआ। चैप्टर नंबर थ्री जो है बायनोमियल थ्योरम, उसकी तरफ बढ़ते हैं। बायनोमियल थ्योरम जो है इसमें एक्सरसाइज 3.1 जो कि पेज 71 पे है बुक पे, इसमें क्वेश्चन नंबर वन जो है इसके फर्स्ट सिक्स पार्ट्स जो हैं ये सिलेबस का हिस्सा होंगे। अब ये इसके हैं ही सिक्स पार्ट और ये तमाम इसमें शामिल होंगे। अब क्वेश्चन नंबर टू के पार्ट फर्स्ट और सेकंड सिलेबस का हिस्सा होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट वन सिलेबस में शामिल होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव को कट कर दिया गया, क्वेश्चन फोर को कट कर दिया गया और क्वेश्चन फाइव कंप्लीट सिलेबस में शामिल है। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है इसका पार्ट वन और टू ये सिलेबस का हिस्सा होगा। सेवन का भी पार्ट वन और टू सिलेबस का हिस्सा होगा और क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन ये कंप्लीट सिलेबस में शामिल होंगे। अब आ जाएं जी एक्सरसाइज 3.2 जो कि पेज 77 पे है। इसमें क्वेश्चन वन उसका पार्ट वन, टू, थ्री एंड फोर, क्वेश्चन नंबर टू का क्वेश्चन नंबर टू का टू, फाइव एंड सिक्स पार्ट एंड क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट फर्स्ट सिलेबस का हिस्सा होगा। अब शॉर्ट क्वेश्चन जो है ये इसके तमाम के तमाम शॉर्ट क्वेश्चन सिलेबस का हिस्सा होंगे, यानी ऑल शॉर्ट क्वेश्चन सिलेबस में शामिल हैं। अब ऑब्जेक्टिव की तरफ जब आते हैं तो ऑब्जेक्टिव में पहले सात, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन और उसके बाद थर्टीन और सिक्सटीन सिलेबस का हिस्सा होंगे, बाकी सिलेबस से कट कर दिए गए हैं। अब आ जाएं जी क्वेश्चन चैप्टर फोर पार्शियल फ्रैक्शन की तरफ। इसमें एक्सरसाइज 4.1 90 पेज पे जो है उसका क्वेश्चन वन, टू, थ्री, फोर, वन, टू, थ्री, फोर और नाइन, बाकी सारे सिलेबस से कट कर दिए गए। अब एक्सरसाइज जो है 4.2 की अगर हम बात करें, 4.2 में क्वेश्चन वन, टू, थ्री, फोर, फाइव और क्वेश्चन एट। एक्सरसाइज 4.3 जो कि पेज 96 पे बुक पे है, 4.3 में क्वेश्चन वन से एट तक, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट। अगली एक्सरसाइज जो है वो हमारी 4.4 है और उसका 4.4 एक्सरसाइज का सिर्फ एक क्वेश्चन जो है क्वेश्चन वन सिलेबस का हिस्सा है और शॉर्ट क्वेश्चन जो है पिछले चैप्टर की तरह इसकी भी ऑल एक्सरसाइज जो है वो सिलेबस का हिस्सा होगी। ये पूरी एक्सरसाइज आप करेंगे और ऑब्जेक्टिव भी इसके तमाम के तमाम सिलेबस का हिस्सा होंगे, ये भी ऑल
आप करेंगे। अब अगला चैप्टर जो है चैप्टर नंबर 5 फंडामेंटल्स ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, इसकी तरफ अगर हम आए तो इसकी जो एक्सरसाइज 5.1 है वो पेज 112 पे है, उसका क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड देन 7। अब 5.2 एक्सरसाइज जो है इसकी तरफ हम बढ़ते हैं। 5.2 एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4, 9, 10, 11 के सारे पार्ट्स हैं एंड 12। अब 5.3 जो है उसकी तरफ आते हैं, पेज 126 पे है। इसका जो क्वेश्चन नंबर 1 से 10 तक, यानी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 एंड 10, ये तमाम सिलेबस का हिस्सा होंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं एक्सरसाइज 5.4 की तरफ। 5.4 एक्सरसाइज जो है वो सिलेबस का हिस्सा नहीं है, इसको आप कंप्लीटली कट कर दें, ये सिलेबस में बिल्कुल भी शामिल नहीं है। अब आ जाएं जी शॉर्ट क्वेश्चंस की तरफ। शॉर्ट क्वेश्चंस जो हैं वो इसके पहले 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 और इसके बाद 19 से 24 तक, ये तमाम जो है ये सिलेबस का हिस्सा होंगे। और इसके बाद जब हम ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं तो ऑब्जेक्टिव में 1, 2, 3, 4, 6, 7 और 10, 11, 12, 18 ये सिलेबस का हिस्सा होंगे। इस तरह ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हुआ। चैप्टर 6 जो है जनरल आइडेंटिटीज का चैप्टर है, इसमें एक्सरसाइज जो है 6.1 पेज, बुक पेज जो है वो 149, जिस तरह आपको नज़र भी आ रहा है, 6.1 का क्वेश्चन नंबर 1, 2 और क्वेश्चन नंबर 5 जो है इसका पार्ट 1, 2, 3 और 4। अब आ जाएं जी एक्सरसाइज 6.2 पे। एक्सरसाइज 6.2 की अगर हम बात करें तो 6.2 का क्वेश्चन 1, 2, 3, 4 यानी पहले 4 क्वेश्चन जो है सिलेबस का हिस्सा होंगे। एक्सरसाइज 6.3 उसमें क्वेश्चन 1, 2, 3, 4, 5 पहले 5 क्वेश्चन है एंड देन 14, 15 और 16 ये सिलेबस का हिस्सा होंगे। शॉर्ट क्वेश्चन में पहले 12 क्वेश्चन यानी 12 पहले क्वेश्चन जो हैं ये सिलेबस में शामिल हैं और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 20 से 24 तक, 20, 21, 22, 23, 24। ऑब्जेक्टिव की अगर आप बात करें तो ऑब्जेक्टिव जो है पहले 10 ऑब्जेक्टिव लगातार यानी 1 से लेकर 10 तक ये सिलेबस का हिस्सा होंगे। इस तरह चैप्टर नंबर 6 भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब आ जाएं जी इस पेपर का आखिरी चैप्टर, चैप्टर 7 सॉल्यूशंस ऑफ ट्रायंगल्स। इसमें एक्सरसाइज 7.1 ये कंप्लीट सिलेबस में शामिल है, यानी ये ऑल एक्सरसाइज आप करेंगे, पेज 172 पे है। इसके बाद एक्सरसाइज 7.2 जो कि पेज 176 पे है, इसका 7.2 की अगर आप बात करें तो इसके पहले 4 क्वेश्चन जो हैं 1, 2, 3, 4 ये सिलेबस का हिस्सा होंगे। एक्सरसाइज 7.3 जो कि पेज 180 पे है, उसके पहले 5 क्वेश्चन सिलेबस में शामिल हैं। एक्सरसाइज 7.4 उसके भी पहले 5 क्वेश्चन जो हैं वो पेपर का हिस्सा बनेंगे, सिलेबस में शामिल होंगे। एक्सरसाइज 7.5 जो है 7.5 में क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 6 एंड 7 ये सिलेबस का हिस्सा होंगे। एक्सरसाइज
इसके बाद शॉर्ट क्वेश्चंस की तरफ आते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन जो है पहले 15 यानी 1 से लेकर 15 तक तमाम के तमाम शॉर्ट सिलेबस में शामिल होंगे, बाकी स्किप हैं, बाकी कट कर दिए गए हैं। अब आ जाएं जी आप एमसीक्यूज की तरफ, शॉर्ट ऑब्जेक्टिव की तरफ। ऑब्जेक्टिव जो हैं पहले 1 से लेकर 10 तक सिलेबस का हिस्सा होंगे। इसमें टोटल 20 एमसीक्यूज हैं और 20 में से 10 सिलेबस में शामिल होंगे। ये पेपर ए का सिलेबस मैंने आपके साथ शेयर किया, मैथ 113 का। अब इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपके साथ पेपर बी का सिलेबस भी और फिर पेपर की स्कीम भी आपके साथ शेयर की जाएगी। इसके अकॉर्डिंग आप अपनी बुक पे निशान लगा लें और पेपर की तैयारी इसके मुताबिक करें। पेपर का सिलेबस काफ़ी हद तक कम हुआ है, इसको मद्देनज़र रखें और अल्लाह का नाम लेकर पेपर की तैयारी करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमाम स्टूडेंट्स को कामयाब करें। आमीन। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।